मैडम अगर हवाई जहाज का इंजन फेल हो जाए तो क्या किया जाए? एयरक्राफ्ट सेकंड इंजन पे फ्लाई करेगा सर। और अगर दूसरा भी फेल हो जाए तो? आप ऐसा करो, मुझे मेरा पैराशूट ना अभी दे दो, दोनों इंजन फेल होते ही मैं कूद जाऊंगा। अच्छा ओके ओके मैडम, पैराशूट मत दो, लेकिन इतना बता दो कि हवाई जहाज धप से नीचे गिरेगा या ऐसे पतंग की तरह लहराता हुआ गिरेगा।